दोस्तों, हेमंत मोबाइल टेक्नोलॉजी में आपका स्वागत है। और ये है एक नेक बैंड जिसमें प्रॉब्लम है कि एक एयर में आवाज़ नहीं आ रही है। अब हम चेक करेंगे कि क्यों नहीं है, क्या फ़ॉल्ट है। आप देखते रहिए। सबसे पहले मैंने चेक कर लिया है, इसमें आवाज़ आ रही है, इसमें आवाज़ नहीं आ रही। अब मैं इसको खोलूँगा। भाई चार्ज ले गया था पर अब लेके आना चाची आई चार्ज कर आप देख सकते हैं इसमें 4 वायर वाला सेंसर वाली ये ब्लूटूथ है, जो कि आपस में कनेक्ट होने के बाद बंद हो जाती है। इसमें कहीं ना कहीं एक वायर की शॉर्टिंग हो चुकी होगी, निकल चुकी होगी। अब इसको हम चेक करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके राइट एंड लेफ़्ट के तार निकालेंगे। भैया जियो में रिचार्ज करवाना है, अरे टाटा वाला। हाँ, दोस्तों जैसा कि मैंने बताया था कि इसमें तार टूटा हुआ है। अब हम इसको फिट करते हैं, फिर देखेंगे कि इसी से प्रॉब्लम है और कोई दिक्कत है। देखिए दोस्तों, हमारा तार लगाने के बाद ये ऑन हो चुकी है और हमारी ये नेक बैंड ओके हो गई है। आगे की ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन का